गरुड़, महाशयन, ईगल शिकार करने वाला बड़े आकार का पक्षी है। इस पक्षी को ऊंचाई से ही प्रेम है, धरातल से नहीं। यह धरातल की ओर तभी दृष्टिपात करता है जब इसे कोई शिकार करना होता है। इसकी दृष्टि बड़ी तीव्र होती है और यह धरातल पर विचरण करते हुए अपने शिकार को ऊंचाई से ही देख लेता है।